श्री गणेशाय नमः। ओम श्रीमते नमः। ओम श्री परमात्मे नमः। समस्त मान्यता आत्मा जी को सादर नमन है। हम चलते हैं बालकांड में। मज्जन फल पेखिय तत्काला, का कहूँ ही पिकब उमराला। मज्जन फल पेखिय तत्काला, का कहो ही पिकब उमराला। सुनिया चरज कर जन कोई, सतसंगति महिमा नहीं गोई। इस तीर्थराज में स्नान का फल तत्काल ऐसा देखने में आता है कि कावे कोयल बन जाते हैं और बगुले हंस बन जाते हैं। यह सुनकर कोई आश्चर्य न करें, क्योंकि सत्संग की महिमा छिपी नहीं है। बाल्मीक नारद घट जोनी, निज निज मुख ने कही निज होनी। जलचर थलचर नभचर नाना, जे जड़ चेतन जीव जहाना। वाल्मीकि जी, नारद जी और अगस्त्य जी ने अपने अपने मुखों से अपनी होनी जीवन का वृतांत कही है। जल में रहने वाले, जमीन पर चलने वाले और आकाश में विचरने वाले नाना प्रकार के जड़ चेतन जितने जीव इस जगत में हैं, मति कीरति गति भूति भलाई। जब जही जतन जहाँ जही पाई। मति कीरति गति भूति भलाई, जब जही जतन जहाँ जही पाई। सो जानब सतसंग प्रभावु, लोकहूँ वेदन आन उपाऊ। उनमें से जिसने जिस समय जहाँ कहीं भी जिस किसी प्रयास से बुद्धि कीर्ति सदगत विभूति ऐश्वर्य और भलाई पाई है, सो सब सत्संग का ही प्रभाव समझना चाहिए। वेदों में और लोक में इनकी प्राप्ति का दूसरा कोई उपाय नहीं है। बिनु सतसंग विवेक न होई, बिनु सतसंग विवेक न होई। राम कृपा बिनु सुलभ न सोई, बिनु सतसंग विवेक न होई। राम कृपा बिनु सुलभ न सोई। सतसंगत मुद मंगल मूला, सतसंगत मुद मंगल मूला। सोई फल सिद्धि सब साधन फूला। सत्संग के बिना विवेक नहीं होता और श्री राम जी की कृपा के बिना वह सत्संग सहज में मिलता नहीं है। सत्संगत आनंद और कल्याण की जड़ है। सत्संग की सिद्धि प्राप्ति ही फल है और सब साधन तो फूल हैं। सट सुधर ही सतसंगति पाई, पारस परस कुधात सुहाई। विधि बस सुजन कुसंगत परहि, फनि मनि समय निज गुण अनुसरहि। दुष्ट भी संसंगत पाकर सुधर जाते हैं और पारस के स्पर्श से लुभा सुहावना हो जाता है, सुंदर सोना बन जाता है। किंतु देव योग से यदि कभी सज्जन कुसंगत में पड़ जाते हैं तो वे वहाँ भी शाम की मणि के समान अपने गुणों का ही अनुसरण करते हैं। अर्थात जिस प्रकार सांप का संसर्ग पाकर भी मणि उसके विष को ग्रहण नहीं करती और अपने सहज गुण प्रकाश को नहीं छोड़ती, उसी प्रकार साधु पुरुष दुष्टों के संग में रहकर भी दूसरों को प्रकाश ही देते हैं।
दुष्टों का उन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। कहा भी गया है, कवि जी कहते हैं, जो रही मैं उत्तम प्रकृति का कर सकत कुश